अगर आप लोग अलाइट मोशन एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं, अलाइट मोशन का यूज़ कर रहे हैं और इसमें अगर आपको साउंड की इश्यू आ रही है, साउंड के रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, तो किस तरीके से आप अलाइट मोशन के इस प्रॉब्लम को फिक्स करोगे, तो वीडियो को यहाँ पे आप पूरा ज़रूर देखिए। तो काफ़ी सारे लोगों को अलाइट मोशन के अंदर ये वाली दिक्कतें आ रही है, जहाँ पे उनकी साउंड की इश्यू है। साउंड उनका जो है उसके अंदर सही से जो है नहीं आ रहा है, या फिर साउंड सही से काम नहीं कर रहा। क्या-क्या चीज़ें करेंगे जिससे कि आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। इसके लिए सबसे पहले लाइट मोशन को बंद कीजिए, सेटिंग खोलिए अपनी फ़ोन के अंदर, उसके बाद ऐप्स के ऊपर दबाइए और यहाँ पे फ़ोन के सारे ऐप्स आ जाएँगे, ठीक है? यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या करना है आपको, अलाइट मोशन का जो एप्लीकेशन है ऊपर ही आपको कहीं नज़र आ जाएगा। जस्ट उसके ऊपर क्लिक कीजिए अलाइट मोशन के ऊपर, और उसके बाद आपको यहाँ पे जो है इसके स्टोरेज और कैचे में चले जाना है और इसका क्लियर डाटा एक बार कर देना है। ये पहला प्रोसेस है, इसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। बाकी उसके बाद जब भी आप अलाइट मोशन को खोलेंगे तो वहाँ पे आपको परमिशन माँगी जाएगी, वो सारी परमिशन आपको अलाउ करनी है। और बाकी अभी भी दिक्कत है तो परमिशन यहाँ पे आप बैक चले जाइए, ऐप इन्फो के अंदर ही आइए और परमिशन के ऊपर जस्ट ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए माइक्रोफ़ोन की परमिशन है, इसे आप अलाउ करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक फाइल्स एंड मीडिया की परमिशन है, इसे भी आपको अलाउ कर देना है, और कैमरे की परमिशन भी आपको अलाउ कर देनी है। ठीक है, ये तीनों परमिशन आपको अलाइट मोशन एप्लीकेशन की चालू कर देनी है। जैसे आप ये तीनों परमिशन चालू करेंगे, आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी और साउंड से रिलेटेड इश्यू जो आ रही थी वो आपकी हट जाएगी। बस ध्यान रखिए, जब भी आप अलाइट मोशन में वीडियो वगैरह एडिट करेंगे तो आपकी वॉल्यूम फुल होनी चाहिए, ठीक है? यहाँ पे वॉल्यूम फुल होनी चाहिए और सारे वॉल्यूम से यहाँ पे फुल होना चाहिए। जैसे साउंड में आप चेक कर सकते हैं, रिंग एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम और मीडिया वॉल्यूम दोनों ही यहाँ पे आपके अच्छे होने चाहिए, और डू नॉट डिस्टर्ब मोड आपका बंद होना चाहिए। अगर ये चालू है तो उस केस में आपको अलाइट मोशन के अंदर वॉइस नहीं आएगी। तो डू नॉट डिस्टर्ब को आप चालू मत कीजिएगा, उसको बंद ही रखिए जब भी आपको इसका यूज़ करना है। और यहाँ पे एक और चीज़ आप कर सकते हैं, प्ले स्टोर खोलिए और यहाँ पे अलाइट मोशन सर्च कर दीजिएगा और इससे प्ले स्टोर में जाकर इसे अपडेट करवा लीजिए। ये 2-3 तरीके हैं जिससे कि आप अपनी प्रॉब्लम को बड़ी ही आसानी से हटा सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।